सब्सक्राइब करें अपने यूट्यूब चैनल जमील फार्मा क्लिनिक को और बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं फार्मासिस्ट जमील अहमद और आप देख रहे हैं जमील फार्मा क्लिनिक, जहां हम मेडिकल भाषा को समझेंगे आसान भाषा में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक ऐसी दवा के बारे में जिसका नाम है फिनाइलिफ्रीन हाइड्रोक्लोराइड, डेक्स्ट्रोमिथोर्फेन हाइड्रोक्लोराइड, जिसका इस्तेमाल सूखी खांसी में और सर्दी में, जुखाम में और गले के खराश में काम आता है। अब हम बात करते हैं इसके ब्रांड के बारे में कि यह दवाई कौन कौन सी कंपनी किस नाम से बनाती है। पहला, आस्थाकाइन डीएक्स सिरप, जो कि एक शुगर फ्री सिरप में आता है, जिसका उपयोग आम लोग भी कर सकते हैं, जिससे कि शुगर के पेशेंट को उसका शुगर ना बढ़े। दूसरा है टस्क्यू डीएक्स सिरप, ब्लू क्रॉस कंपनी का आता है। फिक्सकोप डीएक्स सिरप या एमक्योर कंपनी का आता है। अल्कोव डीएक्स सिरप या एल्केम कंपनी का आता है। रेक्सकोप डीएक्स सिरप या सिप्ला कंपनी का आता है। अब हम बात करते हैं कि यह दवाई कैसे काम करती है। सूखी खांसी, जिसे नॉन प्रोडक्टिव कफ भी कहा जाता है, ऐसी खांसी जिसमें कोई कफ या बलगम नहीं बनता, इससे यह परेशानी होती है। आमतौर पर यह गले में खरखरेपन से जुड़ा है और यह जुखाम, फ्लू, एलर्जी, गले की इरिटेंट के कारण होता है। यह सिरप खुश्क और सूखी खांसी को रोक देता है। यह दवा एलर्जी के लक्षणों में काम आता है, जैसे आंखों से पानी आना, नाक से पानी आना, छींक आना, नाक का बहना, गले में खराश से राहत देती है और जल्द ही आराम मिलता है। इसके प्रभाव कई घंटों तक रह सकते हैं और यह दवा जुखाम के लक्षणों में, जैसे कि नाक का बंद होना, नाक से पानी आना, नाक से छींक आना आदि है। यह गाढ़े बलगम को ढीला करने में मदद करता है, जिससे यह खांसी के जरिए बाहर आ जाता है। यह रक्त नलिकाओं को भी सिकोड़ता है, जो तेजी से राहत प्रदान करता है, जो कई घंटों तक बनी रहती है। ये क्रियाएं सांस लेने को आसान बनाती हैं। अब बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। इसका कोई बड़ा साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है, जैसे दवा के लेने के बाद हल्का फुल्का नींद आना, हल्का उल्टी होना, हल्की डायरिया होना, मुंह का खुश्क होना, घबराहट आना, सिर दर्द का होना, चक्कर का आना, कमजोरी का आना, वीकनेस लगना, और यह सभी पेशेंट में नहीं होता। यह दवाई अलग अलग नाम से आती है, जिसका मैं जिक्र अभी कुछ ब्रांड के नाम से किया हूँ। आप जब भी दवाई लेने जाएं तो फार्मूला ज़रूर मिलाएं और फार्मूला मिलाने के बाद ही आप दवाई को लें। और आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जमील फार्मा क्लिनिक को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं।